हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक हो और मेरे चैनल टेक रमा पे आप सबको फिर से स्वागत है। दोस्तों, कभी ना कभी हमारे एंड्रॉयड फ़ोन में ऐसा प्रॉब्लम्स होता है कि कीबोर्ड बहुत स्लो करता है। जब आप कुछ टाइप करने जाते हो तो बहुत स्लो होता है, ठीक से टाइप नहीं होता है, बहुत टाइम लगता है। अगर ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो तो ये टिप्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना पड़ेगा। आप साइड में जो 3 लाइन्स दिख रहा है वहाँ पे जाके आप माई एप्स एंड गेम्स पे चले जाइए। फिर वहाँ पे जो अपडेट्स दिखा रहा है आप वहाँ पे पूरा लिस्ट देख सकते हैं कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन में कौन कौन सा अपडेट अभी होना ज़रूरी है। अब यहाँ लाइब्रेरी पे आपको रिकमेंडेशन आपने जो पहले इंस्टॉल किया था वो सब दिखाई देगा। अब बेटा पे जाएंगे तो आप बेटा वर्जन जो आपके फ़ोन में है वो दिख जाएगा आपको। अभी हम क्योंकि हमारे कीबोर्ड का प्रॉब्लम ठीक करेंगे तो देखिए यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि कीबोर्ड मुझे अपडेट करना पड़ेगा जीबोर्ड। यहाँ पे पूरा का पूरा फीचर्स लिखा हुआ है कि ये अपडेट पे क्या आया है नया, क्या क्या फीचर्स है, सब पूरा दिखा रहा है। आप चाहे तो बेटा पे जाके भी वो इंस्टॉल कर सकते हैं, ईमेल को डाल के, ईमेल को साइन अप करके। पर मैं यह बेटा नहीं कर रही हूँ, मैं इसको तुरंत अपडेट कर दूँगी। अभी चलिए, प्रोसेस हो रहा है अपडेट का। अब हम इसे अब ये इंस्टॉल हो रहा है। थोड़ा समय तो लगता है और जो जो नेट का प्रॉब्लम है, वाईफाई बहुत लेट हो रहा है अभी। ये इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम टाइप के लिए जाएंगे मेरा नोटपैड में। ये है मेरा नोटपैड। अब देखिए कितना फास्ट हो रहा है और इसका क्या क्या फीचर्स, ये देखिए बहुत फास्ट हो रहा है। पहले बहुत ही स्लो हो रहा था, बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। ये नया फीचर्स आया है, कितना सारा स्टिकर्स दिया है। बहुत नया नया कुछ स्टिकर्स मिला है मुझे नए अपडेट से। देखिए बहुत सारे नए फीचर्स मिले हैं। अगर आप उसको बिटमोजी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। कभी कभी आप आपके जो ऐप्स है या फीचर्स है उसको चेक किया कीजिए कि उसका कोई अपडेट आया है या नहीं। अब अगर अपडेट आया है तो उसे अपडेट किया कीजिए, इससे आपके फ़ोन अच्छा रहेगा, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।